वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं नीलम की रेसिपी और मैं हूं नीलम। तो आज मैं हल करने वाली हूं आपकी बहुत बड़ी समस्या को, क्योंकि मुझे पता है कि सुबह सुबह आप मॉर्निंग टी पीना चाहते हैं, लेकिन मॉर्निंग टी पीने में आपको होती है प्रॉब्लम कि कहीं आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम ना हो जाए, कहीं आपके हेल्थ के लिए बेकार ना हो। चाय पीने भी मन करता है और नहीं भी पीना चाहते हैं, तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है छोटी सी, उसको मैं दूर करती हूँ। और ख़ास तौर से आज मैं विंटर स्पेशल चाय बना के आपको दिखाऊंगी कि विंटर में ये चाय जो है आपके लिए कितनी ज़्यादा फायदेमंद है। तो खुशी खुशी आप चाय भी पी सकते हैं और आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो ये प्रोसेस मैं आगे की वीडियोस में आपको बताऊंगी कि आज की जो चाय है उसके बेनिफिट्स भी आपको सुन के हैरानी हो रही होगी कि आज चाय पीने के बेनिफिट्स भी होते हैं, क्योंकि मैं वो आपको बताऊंगी कि चाय पीने के बेनिफिट्स क्या हैं। क्योंकि अगर हम इस तरीके से चाय बनाएंगे तो वो चाय हमारे लिए आयुर्वेदिक चाय बन जाएगी। तो चलिए ये प्रोसेस आगे की वीडियो में देखेंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि जो लोग फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को टन टन करके हिट करना है, क्योंकि अगर आपको चाय पीना है टेस्टी टेस्टी और इसी तरह हेल्दी हेल्दी, तो आपको मेरे जो बेल आइकन है उसे हिट करना पड़ेगा, तभी तो वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगी। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कर लीजिएगा, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि ये चाय आपको कैसी लगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए चाय बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गैस को ऑन करेंगे, एक पैन लेंगे। पैन में मैं आधा कप पानी डालूंगी, क्योंकि चाय मैं 1 कप ही बना रही हूँ, तो इसे चाय मैं सिर्फ अपने लिए बना रही हूँ। तो इसमें मैंने आधा कप पानी आधा कप पानी लिया है, क्योंकि इसमें मैं आधा कप दूध डालूंगी। तो पहले पानी हम डालेंगे इसमें, उसके बाद इस पानी में मैं ऐड करूंगी सबसे पहले गुड़, क्योंकि यहाँ पे मैं गुड़ की चाय बना रही हूँ। किसी तरह हमारे हेल्थ के लिए नुकसान पहुँचाने वाला नहीं है, इसे शुगर पेशेंट भी आप पी सकते हैं इस चाय को। सबसे पहले इसमें मैं गुड़ को ऐड करूंगी। शुगर आपको इसमें बिल्कुल यूज नहीं करना है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी कुछ हमारे जो ये तुलसी के पत्ते हैं, वो 8 से 10 तुलसी के पत्ते इसमें हम डाल लेंगे और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हम बॉयल करेंगे, ताकि इनके जितने भी बेनिफिट्स हैं वो सारे चाय में अच्छी तरह आ जाएं। जब हमारा गुड़ अच्छी तरह पिघल जाएगा तब इसमें हम बाकी दूध और चाय ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूंगी अदरक का टुकड़ा। अगर आप चाहें तो इसे कूट के भी डाल सकते हैं, बट मैं इसे इस तरह घिस के डाल दूंगी। आधा इंच अदरक का टुकड़ा आप ले लें। और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह बॉयल होने दें। उसके बाद मैं इसमें 1 से 2 काली मिर्च जो है पाउडर, उसको कूट के और इसमें डाल दें। उसके बाद इसमें हम चाय ऐड करेंगे। चाय पत्ती आप बहुत थोड़ा सा ऐड करें, बहुत ज़्यादा इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इसमें जितने भी हमारे मसाले मैंने इसमें ऐड किए थे वो अच्छी तरह बॉयल हो गया है। अब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। दूध मैंने ये छोटे कप से 1 कप लिया है, क्योंकि बॉयल होने में चाय थोड़ी सी कम हो जाएगी। अब इनमें हम अच्छी तरह बॉयल आने देंगे। ये हमारी चाय इतनी टेस्टी होती है, साथ ही हमारे हेल्थ के लिए भी, और इसे पीने में जो हमारा टेस्ट है वो भी ज़्यादा अच्छा आएगा। साथ ही आपकी प्रॉब्लम जितनी भी है सर्दी जुकाम की, वो सारी दूर हो जाएंगी। ये बहुत ही अच्छा चाय है। और कुछ लोगों को एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, या विंटर में बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, इससे बहुत सारी बीमारियां भी दूर होती है अगर ये चाय पियेंगे, क्योंकि तुलसी पत्ता इसमें है, इसमें मैंने अदरक डाला है, काली मिर्च डाला है, गुड़ डाला है। ये सारे हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसलिए ये चाय हमारी तरफ से किसी भी एंगल से ये हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये बहुत ही फायदेमंद चाय है। तो इसे हम एक बार अच्छी तरह बॉयल कर लेते हैं। जब अच्छी तरह बॉयल हो जाएगा फिर इसको हम छान लेंगे। आप बहुत बार देखे होंगे कि गुड़ डालने के बाद हमारी जो चाय है वो फट जाती है। तो इस प्रोसेस से अगर आप चाय बनाएंगे तो आपकी चाय बिल्कुल नहीं फटेगी और टेस्टी सी चाय बन के तैयार होगी, जिसे मैं इसे आयुर्वेदिक चाय बोलती हूँ, क्योंकि विंटर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो इसे थोड़ा सा बॉयल होने देंगे। तो ये देखिए हमारे चाय में अच्छी तरह उबाल आ गई है, चाय का कलर भी आ गया है, दूध अच्छी तरह मिल गया है चाय में।
तो हम इसे अब छान लेंगे, क्योंकि चाय को 1 से 2 मिनट तक आप बॉयल करें, क्योंकि इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स गए हैं वो दूध में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। तो अब इसे हम छान लेंगे, क्योंकि चाय हमारी अच्छी तरह बॉयल हो गई है। और आप देखिए हमारी चाय कितनी अच्छी लग रही है। तो हम अपने चाय को पहले छान लेंगे। ये देखिए हमारी चाय बनके बिल्कुल तैयार है और आप इसे पी सकती है। बहुत ही टेस्टी, बहुत हेल्दी, बहुत आयुर्वेदिक चाय है। किसी तरह ये आपके जो आपका हेल्थ है उसको नुकसान किसी तरह से नहीं पहुंचाएगा। ये तो सारे इंग्रेडिएंट्स देख के आप जान ही गए होंगे। तो आज की चाय मेरी आपको कैसी लगी, क्यों है ना फायदेमंद? मुझे पता है आप सुन के तो बहुत ही खुशी होंगे। और इस प्रॉब्लम से जो आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी, जिनको खासतौर से विंटर में प्रॉब्लम होती है वो इसे पी सकते हैं और इससे एसिडिटी की प्रॉब्लम दूर होती है। साथ ही आपके हेल्थ के बहुत सारी बीमारियों को भी दूर कर सकती है। तो आज की चाय आपको कैसी लगी जल्दी से कॉमेंट करके मुझे बताइएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा और फ्रेंड के साथ शेयर करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मैं चाहती हूँ कि विंटर में चाय सभी पिए, कोई दुखी ना हो कि हम मॉर्निंग में चाय नहीं पी सकते हैं। तो चलिए इसी तरह नए यूनिक और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, इसी तरह स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा। बाय, टेक केयर।